गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्टडी विद संगीता चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC कोड 962 की जो टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल है और उसकी जो रोल नंबर वाइज लिस्ट आई है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो रोल नंबर वाइज लिस्ट है टाइपिंग टेस्ट की कोड 962 की वो जारी हो गई है और साथ में उसका जो शेड्यूल है वो भी बन गया है कि किस रोल नंबर का जो टाइपिंग का टेस्ट है वो कहाँ पर और कितनी तारीख को होना है। जो टाइपिंग टेस्ट का जो शेड्यूल है वो 1 नवंबर से लेकर 5 नवंबर तक चलेगा। ठीक है, उसमें जो रोल नंबर वाइज लिस्ट है वो जारी कर दी गई है। जैसे कि रोल नंबर 1 जो है 9620000367 से लेके जो लास्ट डिजिट है 8567 वहाँ तक, और 2 नवंबर को 8619 से लेके 7589, और 3 नवंबर को 37779 से लेके 9815 तक जो है इनका टाइपिंग का टेस्ट होगा। और 4 नवंबर को 59975 से लेके 3344 तक, और 5 नवंबर को टर्न आएगी 73360 से लेकर जस्ट वेट 1 मिनट 0883 तक। तो जो टाइपिंग टेस्ट का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। इससे आपको जो है थोड़ी हेल्प मिल जाएगी कि किस तरह का जो टाइपिंग टेस्ट है वो आने वाला है। आई विश कि आप सभी सेलेक्ट हो जाए। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।